hit the subscribe button and click on the bell icon to stay updated with my channel. Hi, hello, namaskar, namaste, salam, walaikum, shashakal to everyone. Welcome to another episode of Rahul's Aquatic Vlogs. Guys, I hope you all are doing well. In today's episode, I'm going to be talking about a very sensitive topic. As you've seen from the title of the video and the thumbnail, ki may at last, I'm going to be talking about my stingrays. The topic like which you wanted to hear for a long time. You have been asking me questions, guys, like for the last 1.5-2 years, ki what happened to your stingray, Rahul? What happened to your stingray? And you wanted some answers. Unfortunately, I couldn't give you some answers because, you know, like I was too much attached to that fish. Like, stingrays is such a fish, you know, like these are like, you know, mere dil ke paas rehta ye sab machli, ye machli, matlab stingrays. So when all that bad incident, obviously kuch bad hua hai, so I'm gonna be talking about this because it's a very important topic for all you new stingray keepers who jinko lagta hai ki matlab you wanna keep stingrays, ya fir jo log rakh rahe ho, paal rahe ho, and it's very important for you guys as well. So don't miss out this topic kyunki ye bahut important hai. Before that, guys, if you aren't subscribed to my channel, guys, hit the subscribe button over there. Follow me in Facebook and Instagram. The link is given in the description box down below. And another thing is that jab main raat ko, like, you know, late night shoots wagera karta hu, tab raat ko bahut I get hungry sometimes. So that's why, like, I had ordered some chocolates online. And guys, it's a place named Sweet Retreat. And I had ordered, a coffee flavored chocolate and a flavored name Gulabi Nasha. So, and they had also sent me, they were good enough to send me some extra sample. So as you can see in the screen, these are the chocolates over there. Personally, I love the flavor of the pan chocolate, like the pan flavored chocolate. So if you want to order, guys, the details are given in the description box down below. Surely check it out once, like what they're selling, and they, you know, like ship all India basis. So surely try out, and they're having a Holi offer. So if you order now within Holi, like, you're gonna get a 10% discount. So surely, like, have a look at the link in the description box down below. So guys, let's start off with today's video. When we start off with monster fishes, like, you know, like jab hum log pehli baar monster fish wagera dekhte hain, we get so much fascinated. Jab ek arwana, when we see an arwana going, or be it that stingray, you know, like swimming through the, you know, water flowing like this, we get so much amazed. If you pick out bass ka jo color wagera hota hai, we get so much amazed. But ye jo stingray tha, like, you know, stingrays were very close to my heart, and isko rakhna, like, you know, was something amazing to me. So shuru mein main motor se start kiya tha. As you can see in the screen, I'll be providing you the videos along with it. So motor rakha tha, and then dheere dheere, like, stingrays, like, I had kept stingrays for, you know, 5 years straight, and I've seen lots of ups and downs of stingrays. So ye jo incident hua tha, like, guys, all my stingrays died. Abhi kyun died, ke kaise mar gaya, kab mar gaya, kya hua, main aapko sab kuch samjhata hu. Stingrays, first thing, let me tell you, stingrays are, you know, fishes which are very, very, very hardy. Bahut hardy hota hai. But, like, you know, bahut water volume un logo zarurat padta hai. First thing, like, they need a minimum tank of 8 feet into 4 feet into 2 feet. Being length, breadth and height, ye size dimension logo zarurat padta hai. So scale ke bare mein, like, you know, scale level, I'm gonna make a separate video because you guys, that's a most requested video. I'm gonna make it kyunki bahut zaruri hai wo video aap logo ke liye. I'll make that video. So main rakh raha tha pehle motor stingray mera tha jo matlab sabse purana tha, that was, you know, more than 3.5-4 years old wo motor tha. Then uske baad, like, I had bought black diamond aaya tha. Fir uske baad later I bought another female motor, you know, like aisa karke. And, you know, the 8.5 feet tank was totally dedicated to the stingrays. Us un logo ke liye wo tank banana tha. So mere liye shayad possible nahi hoga ki ek 10 feet ka, matlab 10 into 5 feet ka dimension ka tank banana mere ghar pe. That wouldn't have been possible, but mere liye jitna possible tha wahi possible tha. So I had made that. So that was totally dedicated on the stingrays. But abhi kya hua कि एज यू लाइक धीरे धीरे मेरा टैंक में स्टॉकिंग हो रहा था, स्टॉकिंग बढ़ रहा था, कि जैसे और एक तो ब्लैक डायमंड आई हैड बॉट लेटर ऑन. तो सब एक साथ मैं इंट्रोड्यूस किया था, एंड दे वर लुकिंग सो गुड इन द बॉटम, बहुत अच्छा लग रहा था. लेटर आई हैड आल्सो बॉट अ हेट पर्ल.
हेड पर्ल भी मैंने ऐड किया था, बट उसका डेथ हो गया था कुछ और रीजन के वजह से, आई कम टू दैट टॉपिक लेटर ऑन। सो वो भी बहुत सुंदर सा था, सो ऑल वुड हैव बीन अ कम्युनिटी स्टिंगरे टैंक जो बहुत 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 सुंदर लगता। बट गाइस अनफॉर्चुनेटली व्हाट हैपेंड वाज दैट लाइक एक बात आप लोगों को समझाता हूँ, एब्जॉर्प्शन, आप लोग क्या खाना खिला रहे हो, व्हाट यू आर फीडिंग योर फिशेज आर वेरी इंपॉर्टेंट। व्हेन यू आर फीडिंग योर फिशेज द पेलेट्स वगैरह खिला रहे हो या फिर प्रोटीन बेस्ड जो मछली खिला रहे हो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एक चीज जानना, दैट इज द एब्जॉर्प्शन। खाना जब खा रहे हैं लाइक आवर पेरेंट्स टेल अस कि डोंट ईट दिस डोंट ईट दैट, जो खाओगी लाइक यू नो इट विल जस्ट डायरेक्टली गो डाउन एंड बॉडी पे कुछ नहीं लगेगा। सेम अप्लाइज टू दैट केस ऑफ द फिशेज, लाइक आप जो खाना खिला रहे हो ठीक है, वो एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में, वो जस्ट ऐसा जस्ट एक एक्वेरियम के अंदर ही है और कहीं नहीं जा पा रहा है। सो वहाँ पे पूप करे, वहाँ पे खाना खा रहे हैं, सो यू नो हम लोग चाहते हैं तो एक रूम गंदा हो जाए दूसरे रूम में चले जा सकते हैं, बट फिशेज कांट डू दैट। अभी मैं क्यों बोल रहा हूँ ये, बिकॉज ये जो वाटर का टैंक का पानी मेंटेन करना हम लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। सो कुछ उस इफ यू रिमेंबर वेरी वेल लाइक एक कंपनी ने मुझे खाना भेजा था एंड माइंड यू लाइक गाइज लेट मी टेल यू, जब भी कोई कुछ खाना भेजता है या फिर मेडिसिन भेजता है आई डोंट टेल आउट कि ये अच्छा है ये बुरा है, इफ यू चेक इट आउट यू विल सी, बट आई श्योरली लाइक मेक एन अनबॉक्सिंग वीडियो फॉर देम, बट कैसा होता है आई गिव रिव्यू आफ लेटर ऑन आफ्टर पर्सनली यूजिंग इट। सो जब वो कंपनी मुझे खाना भेजा था, आई नॉट टेक द नेम, यू विल सी इट लाइक पीछे जाएंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, दैट्स अ वेरी गुड कंपनी, वेल रिनाउंड कंपनी, बट जो प्रोडक्ट्स एग्जैक्टली जो प्रोडक्ट्स भेजा था, सो वो मैं अपना टैंक में मैं सबको खिलाने लगा, आई स्टार्टेड फीडिंग देम ऑल, सो बीट माई स्टिंगरेज, बीट माई नाइव्स, बीट माई अरवानास, दे वर टोटल ऑन द पैलेट, यू नो पैलेट फॉर्म में जो खाना था, आई स्टार्टेड फीडिंग देम। What happened was that suddenly कब स्पाइक कर गया, लाइक पानी में जब कब अमोनिया स्पाइक हो गया हमको समझ में नहीं आया, अमोनिया स्पाइक या फिर नाइट्राइट स्पाइक कब हो गया हमको समझ में नहीं आया। अभी यू नो सडनली ऑल ऑफ अ सडन मैं एक दिन जा रहा था टैंक के सामने एंड आई एम सीइंग दिस पोर्शन, यू नो लाइक यहाँ से स्टिंगरे का मूवमेंट होता है, ब्रीदिंग का यहाँ से दिखता है, ऐसा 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 मतलब हिलता रहता है। सो ये अचानक से देखा, मैं अपना एक जो फीमेल मोटर था बाद में जो लाया था वो स्लो हो गया एंड आई गॉट वेरी स्केयर्ड, ऐसा लगा कि शायद समथिंग बैड हैज हैपन्ड। तो जब तक मैंने रियलाइज किया एंड आई स्टार्टेड आउट विद अ वाटर चेंज, द फिश डिडंट मेक इट, लाइक विद इन हाफ एन आवर द फिश वाज डेड। हमको कुछ समझ में नहीं आया था तब कि ऐसे कैसे पॉसिबल हो सकता है। सो मैंने किया वाटर चेंज वगैरह, मैं सोचा कि ठीक है शायद कुछ हुआ है अभी, क्योंकि आई डू माई रेगुलर वाटर चेंजेस एज यू, आई डू माई रेगुलर वाटर चेंजेस। सो एज द टाइम पास्ड ऑन लाइक आफ्टर अ वीक आई सी फिर से ब्लैक डायमंड मेरा था, ब्लैक डायमंड का भी सेम हालत हो गया एंड आई ट्रांसफर्ड इट टू अनदर टैंक, यू नो हॉस्पिटल टैंक में डाला, आई थॉट कि मे बी कुछ पैरासाइट वगैरह आ गया, सो उसको डिफरेंट टैंक में डाल के वो भी सेम केस हो गया एंड इट डिडंट मेक इट, वो डिसकर्ल हो गया, डेथ कर्ल जिसको बोला जाता है, एंड इट पास्ड अवे। सो आई वाज शॉक्ड कि मतलब क्या हो रहा है, आई डिडंट अंडरस्टैंड। सडनली आई जस्ट थॉट ऑफ यू नो चेकिंग द वाटर पैरामीटर्स, मैंने जब टेस्ट किट से वाटर पैरामीटर चेक किया, गाइस मुझे बहुत शर्मिंदा, मतलब आई फील वेरी एम्बैरस्ड टू से व्हाट वाज द यू नो रीडिंग्स ऑफ दोस टेस्ट किट, लाइक क्या क्या रिजल्ट आया था, आई वोंट से दैट, बट इट वॉज ड्रास्टिकली वेरी बैड। अभी केस क्या हुआ, ये जो खाना वो लोग खा रहा था यू नो लाइक दे वर नॉट एब्जॉर्बिंग इट इन द बॉडी, अभी जो खा रहा है वही निकल जा रहा है, तो उससे क्या हो रहा है वो लोग पूप भी ज्यादा कर रहे हैं, बहुत ज्यादा पूप कर रहा था एंड द वाटर पैरामीटर्स लाइक यू नो वेंट द इट जस्ट वेंट अप, लाइक यू अमोनिया वगैरह फटाफट ऊपर चला गया एंड देयर वाज नो वे आउट, आई डोंट नो लाइक हाउ कुड आई हैव डन, लाइक कुछ कैसे क्या बता सकता था, कोई उपाय नहीं था एंड इट वॉज अनप्रेडिक्टेबल, यू नो इट वॉज वेरी अनप्रेडिक्टेबल कि ऐसा कुछ होगा, आई वॉज वेरी शॉक्ड। सो लेटर ऑन लाइक मुझे लगा कि शायद ठीक हो जाएगा, मतलब फिर मैंने वाटर चेंजेस, व्हाट कैन वी डू एट दैट टाइम, वी कैन डू वाटर चेंजेस, हम लोग एक्स्ट्रा लाइक यू नो बेनिफिशियल बैक्टीरिया और भी डाल के यू नो साइक्लिंग मतलब और भी मीडिया वगैरह डाल के हम लोग बायोलॉजिकल फिल्ट्रेशन को हैवी कर दिए सो दैट यू नो इट हेल्प्स आउट, बट it didn't work out that way. Stingrays, you know, are very, I told you before, they are very very hardy creatures, but let me tell you guys, agar stingray ko ammonia poisoning wagera hota hai, they can't make it. Ek bar aisa bhi hua tha stingray ke upar ek bada sa glass aake gir gaya tha, he was alive, but this
हैड किल्ड इट. सो लास्ट में ऐसा करके जब मेरा बड़ा मोटोरोला, लाइक यू नो इट वाज सो मच, मतलब इतना स्ट्रांग था वो फिश, एक दिन आके मतलब अचानक से घर पे मुझे चिल्लाने लगा कि मतलब समवन लाइक इन द हाउस, आई डोंट रिमेंबर हु, अचानक से बोला कि आपका मतलब मछली मतलब यू नो दैट इज उल्टा होके पड़ा हुआ है, स्टिंगरे ऐसा मतलब मछली ऐसा उल्टा होके पड़ा हुआ है. आई वाज लाइक क्या मतलब व्हाट हैपेंड. आई वेंट डाउन रश्ड देयर एंड व्हेन आई सॉ दैट थिंग लाइक मेरा मोटोरोला स्टिंगरे ऐसा मर के पड़ा हुआ है, एंड दैट यू नो लाइक जस्ट शैटर्ड मी, जस्ट दैट हैज जस्ट शैटर्ड मी. और आई डिडंट नो व्हाट टू डू, लाइक you know that was the point in the hobby, like I felt ki shayad I felt like you know just closing down the hobby because toot chuka tha us point mein jaake main toot chuka tha. जब वो पानी से अपना मोटोरो सिंगरे को निकाला, देखा एक 2 feet का एक बीस्ट, लाइक फीमेल मोटोरो ऑब्वियसली बड़ा होता है, मेल मोटोरो थोड़ा सा छोटा होता है, वो मेल मोटोरो था. सो जो मेल मोटोरो मेरा 3.5-4 साल का पुराना मोटोरो, सो जब उसको पानी से निकाल के उसको बैरी मतलब यू नो उसको मतलब हटाया गया टैंक से, दैट वॉज हार्ट ब्रेकिंग. उस दिन मैं अपना यू नो आई कुडंट होल्ड बैक माई टीयर्स एंड आई जस्ट ब्रोक डाउन. सो दैट वॉज वेरी पैथेटिक एंड आई मीन्स इवन मेंशन इट टू यू गाइज बिकॉज यू नो आई डिडंट नो हाउ टू टेल हाउ टू टॉक अबाउट इट टू यू गाइज, आई डिडंट नो दैट. सो यही आप लोगों को बताना था कि मतलब जब आप लोग खाना खिला रहे, ये एब्जॉर्प्शन ऑफ द फूड फॉर योर फिशेज or for your pets or for yourself, जो आप normal खाना भी खा रहे हैं, it's very important. शरीर में खाना, हम लोग तो एक environment, हम लोग जो बोला एक कुत्ता बिल्ली जो भी है उसको एक जगह गंदा है तो वो दूसरे रूम में चला जाएगा, हम लोगों को अनकम्फर्टेबल हुआ हम लोग दूसरे रूम पर चला गया, थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल होता है हम लोग कुछ का सोल्यूशन निकाल देते हैं, बट मछली दे कांट, मछली आर हेल्पलेस, फिशेज आर हेल्पलेस क्रिएचर्स, दे हैव दैट हाउस, लाइक दे आर जस्ट फ्रेम्ड अप इन दिस टैंक, लाइक ऐसा एक टैंक के अंदर ही है. जो आप करेंगे इट्स टोटली फुल योर रेस्पॉन्सिबिलिटी, इट इजंट योर फिशेज रेस्पॉन्सिबिलिटी टू केयर टेक केयर ऑफ देमसेल्व्स, नहीं है, आप ही उसको खिलाएंगे, आप ही उसका वाटर चेंज करेंगे, आप ही सब कुछ करेंगे, कोई और आके नहीं कर पाएगा. सो it's a huge, I would say like you know fish keeping is, it's not a piece of cake, like you know like machli aake tank mein chhod diya thoda sa ye khana khila diya bas pani change kiya, no it's more than that, it's not that. wo log bol nahi pata, they don't have words, they don't have you know they can't shout. ek kutta chilla sakta hai, billi chilla sakta hai, hum log chilla sakte hai, kuch bhi kar sakte hai, express kar sakte hai, but fishes can't express. when they get sick they'll go down, like wo log baith jayega ya fir matlab ulta ho ke like you know they show their symbols, but tab tak bahut time aisa hota hai ki it's too late, we don't see it, we overlook it, ye shayad aisa kar raha hai, but you know it's very complicated. so it's our duty guys, it's our duty to you know feed them properly, water change karna properly, to see you know as much things as possible, ko notice karna ki kya cheez usko affect kar raha hai ki nahi kar raha hai, sab kuch ye notice karna hum logo ka bahut bada responsibility hai. and absorptibility, jab bhi kuch khana wagera khila rahe ho guys, thoda sa matlab check karke khilao, thoda sa dekho ki matlab you know how is your like water parameter, start you know like ye trend bahut kam hai india mein, i have seen वाटर पैरामीटर्स वगैरह चेक करना, यू नो वाटर पैरामीटर्स का किट वगैरह भी थोड़ा सा एक्सपेंसिव यहाँ पे आता है, आई नो बहुत मुश्किल होता है कि मतलब खरीद के चेक करना, बट व्हेन यू आर हैविंग, बिलीव मी बिफोर बाइंग एक्सपेंसिव फिशेस और एक्जॉटिक फिशेस, यू नो स्टार्ट ट्राई टू स्टार्ट इन्वेस्टिंग इन योर फिल्ट्रेशन, ट्राई टू स्टार्ट इन्वेस्टिंग इन योर एक्वेरियम, ट्राई टू स्टार्ट इन्वेस्टिंग ऑन दिस टेस्ट किट्स एक्सेट्रा, ये सब पे मतलब यू नो ये सब खर्चा रहता है. एक 10,000 का रवाना या फिर 20,000 का एक स्टिंगरे, दैट्स नॉट द मतलब वहाँ पे खत्म नहीं हो जाता है, उसका फीडिंग रहता है, उसका सब कुछ रहता है, उसका मेंटेनेंस रहता है, अगर वो चीज़ मेंटेन नहीं कर पाओ ना, इट्स नॉट जस्ट, इट डजेंट एंड इन दैट 10,000 rupees और 20,000 rupees. एक 10,000-20,000 चीज को साल साल मतलब यू नो इयर्स आफ्टर इयर्स मेंटेन करने के लिए लाइक यू नीड टू स्पेंड मनी, इट्स नॉट विद इन दैट, लाइक यू कांट थिंक लाइक कि मैं 10,000 के मछली के ऊपर मैं 12,000 खर्चा है, मतलब 11,000 में खर्चा नहीं कर सकता, इट हैज टू बी हाफ देन दैट, यू कांट हैव दैट मेंटेलिटी. आई नो लॉट ऑफ पीपल हैव दैट मेंटेलिटी, आई नो पर्सनली, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि एक मतलब 10,000 के मतलब अरवाना के मतलब जो भी है, सो दिस इज नॉट द मेंटेलिटी, इट्स रॉन्ग. एक टाइप पे मेरा भी शायद था कि मैं कुछ वो नहीं करूंगा, इससे अच्छा दैट्स व्हाई आई डोंट ऐड फिशेस यू नो टू द 8.5 फीट
टैंक, मैं ऐड नहीं करता हूँ फिशेस. दिस इज द ओनली रीजन आई डोंट ऐड, बिकॉज यू नो आई डोंट वॉन्ट कि वहाँ पे कुछ गड़बड़ हो, बिकॉज उसमें और भी फिल्ट्रेशन अपग्रेड करना पड़ेगा, अच्छा फिल्ट्रेशन मीडिया वगैरह डालना पड़ेगा, और भी खाना ज्यादा खाना यू नो खिलाना पड़ेगा. तो मेरे लिए अभी ये सब मछली के लिए खाना अफोर्ड करना मेरे लिए पॉसिबल है. शायद इसमें और भी दो, मैं स्टिंगरी इजीली आराम से खरीद के मैं डाल सकता हूँ, बट उसको हैंडल करना, उसके लिए फिल्ट्रेशन और भी अपग्रेड करना, जो मतलब एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट होगा. मैं 5,000 रुपए से मैं स्टिंगरी खरीद लिया, नया रख दिया टैंक पे, 2-3, 15,000 में मेरा बात खत्म नहीं होता है. इट डजंट एंड देयर. I have to invest more 20,000 or 10,000 maybe on the media. I have to invest बाद में जाके और भी मतलब टेस्ट किट हो या फिर खाना हो, प्रॉपर फीडिंग हो. इट्स नॉट जस्ट प्रॉन्स देके मैं छोड़ दिया, और भी यू नो यू हैव टू स्टडी उसको क्या पसंद है, उसको ब्लड वर्म्स पसंद है, उसको यू नो लाइक तिलापिया फिलेट्स पसंद है, या फिर उसको गोल्ड फिश पसंद है. यू हैव टू प्रोवाइड इट ऑल. आप लोग जस्ट पाल के अपने आँख की खुशी के लिए नहीं पाल रहे, यू आर जस्ट कीपिंग इट बिकॉज लाइक यू नो फॉर योर सेटिस्फैक्शन एज वेल एज द फिश के लिए. आई ऑलवेज से योर पेट्स, बी डॉग कैट फिश जो भी है, इट शुड नॉट जस्ट सर्वाइव, इट शुड थ्राइव. थ्राइव और सर्वाइविंग का यू नो इट्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस इन दैट. सर्वाइव मतलब बस ऐसे जिंदा रहना, थ्राइव मतलब यू नो अच्छे से एंजॉय करके खुल के मन से मतलब जिंदा रहना. सो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो यही सब इंसिडेंट हुआ था. एंड आप लोगों का मन में शायद ये क्वेश्चन अभी आ रहा है कि राहुल आर यू गोइंग टू बी कीपिंग स्टिंगरेज एनी मोर और नॉट. आई माइट बी कीपिंग स्टिंगरेज लेटर ऑन बट नॉट नाउ. पहले फर्स्ट थिंग आई एम गोइंग टू बी अपग्रेडिंग माई फिल्ट्रेशन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड देन लेटर ऑन लाइक यू नो आफ्टर अपग्रेडिंग द फिल्ट्रेशन आई माइट थिंक ऑफ कीपिंग स्टिंगरेज बट नॉट फॉर नाउ. कुछ दिन बाद शायद मैं रखूँगा. सो गाइज आई गेस लाइक दिस वीडियो मस्ट हैव हेल्प्ड मैनी ऑफ यू. आप लोगों का बहुत रिक्वेस्ट था ये वीडियो के लिए. सो दिस इज द वीडियो गाइज. लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन डाउन बिलो गाइज कि आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो, एंड टेल मी लाइक वॉट प्रॉब्लम्स डू यू फेस वाइल्ड कीपिंग स्टिंगरेज. आई रियली वॉन्ट हियर कि क्या प्रॉब्लम होता है. बहुत जल्दी आएगा केयर गाइड स्टिंगरेज के लिए, बहुत जल्दी आ रहा है, डोंट मिस दैट आउट. बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो वो रहेगा. आज के लिए इतना ही है गाइज. गाइज इफ यू हैव एंजॉयड दिस वीडियो सम हाउ देन गाइज श्योरली स्मैश द लाइक बटन ओवर देयर, एंड श्योरली शेयर दिस वीडियो विथ योर फेलो हॉबीस्ट, फेलो फ्रेंड्स एंड फैमिली जो लोग मतलब ये हॉबी कर रहे हैं. आज के लिए इतना ही है गाइज. टेक केयर, बाय बाय, सी यू, मीट यू इन माई नेक्स्ट एपिसोड. बाय बाय.